हेलो गाइस, नमस्ते। तो आज हम बनाएंगे दवाई बोल दो या इसे काढ़ा बोल दो। बहुत ही अच्छी दवाई है। सर्दियों का मौसम हो गया है शुरू, तो सर्दियों के मौसम में छोटे बच्चों को और बड़ों को सर्दी जुकाम हो ही जाता है। तो उसी को सही करने के लिए हम एक काढ़ा बनाएंगे। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए गुड़, हल्दी, जायफल, काला नमक, तुलसी के पत्ते, लौंग और एक दो काली मिर्च और अदरक। इन सबको अच्छे से बारीक पीस लेना है। फिर हमें गर्म पानी करना है और उसमें गुड़ डालना है। जब गुड़ अच्छे से पिघल जाए तो ये सब सामान उसमें डाल देना है और अच्छे से पकाना है। जैसे अपन ने 1 गिलास पानी डाला तो उसको आधे में से भी आधा हो जाए तब तक पकाना है। फिर उसको छान के अच्छे से बच्चे हो या बड़े हो किसी को भी सोते टाइम पिला दो, तो 1 से 2 बार पिलाएंगे, उसी से आराम मिल जाता है। ये सर्दी जुकाम खांसी के लिए बहुत ही अच्छी दवाई है, आप भी ट्राई कीजिए।